यो एवरीवन, दिस इज इरफान एंड वेलकम टू माय कंट्री माय राइड। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है माय कंट्री माय राइड के एक और व्लॉग में। तो दोस्तों, आज आप सोच रहे होंगे कि आज आपके इरफान भाई आपको कहाँ लेके आए हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जगह लेके आया हूँ जहाँ पे बहुत टाइम पहले आपके लिए व्लॉग बनाया था और जिसका नाम है द रियल वैल्यू कार्स। आज मैं आपको द रियल वैल्यू कार्स पे इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे भाई ये मुझसे डिमांड कर रहे थे कि इरफान भाई हमें इंडियन कार्स देखनी है और आप हमें प्लीज़ एक ऐसा व्लॉग दें जिसके अंदर हमें वैराइटीज़ ऑफ इंडियन कार्स मिले और अफोर्डेबल प्राइस पे मिले। क्योंकि आज जो स्टॉक मैं आपको दिखाने वाला हूँ द रियल वैल्यू का, उस स्टॉक में आप देखेंगे जैसे ऑल्टो भी है, i20 भी है, सियाज भी है और वाइड रेंज ऑफ कार्स यहाँ पे खड़ा हुआ है। और इनफैक्ट लेफ्ट हैंड साइड पे भी हमारे पास दिखाने के लिए आज आपको बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। तो दोस्तों, इस कोशिश के लिए और इस हिम्मत के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना ये लाल कलर का बटन दबा के, और उसके बाद जो नोटिफिकेशन बेल आती है उस पर भी क्लिक कर देना ताकि जब जब मैं नई वीडियो डालूँ 10 बजे तो उसकी नोटिफिकेशन जाए सबसे पहले आपको। और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर सकते हैं। ये मेरे इंस्टाग्राम का हैंडल आ रहा है जहाँ पे मैं बहुत सारी स्टोरियाँ और बहुत सारी अपडेट आपको बताता हूँ। और दोस्तों, आज का जो स्पेशल शाउट आउट है वो उस सब्सक्राइबर को जाता है जिसने हमारी वीडियो पे बहुत अच्छा कमेंट किया। तो द स्पेशल शाउट आउट गोज़ टू ऋषभ शर्मा। थैंक यू सो मच भाई कि आपने माय कंट्री माय राइड की वीडियो पे कमेंट किया। तो अब ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही बढ़िया स्टॉक। तो इस वीडियो को एंजॉय कीजिएगा और बिना लाइक करे मत जाना। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। ओके दोस्तों, अब आपका बहुत बहुत स्वागत है माय कंट्री माय राइड के एक और व्लॉग में। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं वैराइटीज़ ऑफ इंडियन सेगमेंट की गाड़ियाँ। और सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा जिनके साथ हमने बहुत टाइम पहले व्लॉग बनाया था, हमारे रजत जी। रजत जी कैसे हैं? ग्रेट। सबसे पहले सबको एक बार हाय कर दीजिए। हाय एवरीवन। सबने, वैसे मैं तो ये कहूँगा कि इट्स बिन अ लॉन्ग टाइम कि हमने व्लॉग यहाँ का आई गेस 8 मंथ्स हो गए। आप बिलीव करिए 8-9 महीने हो गए हैं, जी, बट जी। अभी तक मुझे उसका रिस्पांस आ रहा है रिस्पॉन्स आ रहा है, एंड इट्स रियली अप्रिशिएबल जो आपने किया है। ठीक है। एंड एक तरह से मैं कहूँगा आपने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हमारे ऑफिस को पहुँचा दिया। थैंक यू सो मच उसके लिए, और क्योंकि सब आपका सपोर्ट है। आपने इतना प्यार दिया रियल वैल्यू को कि हम दोबारा यहाँ पे आए आपको इनकी गाड़ियों का सेगमेंट दिखाने। तो रजत जी, आज हमारे पास क्या क्या है देखने के लिए और रेंज कहाँ से शुरू कर रहे हैं? हर रेंज की गाड़ी है। ओके, डीजल में है, पेट्रोल में है, ठीक है, बेसिक से लेके एसयूवी सारी गाड़ियाँ अवेलेबल हैं ठीक है, जी। सीएनजी में भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। बहुत बढ़िया, मतलब अगर एक कस्टमर आता है हमारे पास ठीक है और अगर गाड़ी लेने के मूड से आता है, जी, मुझे लगता है वो डिसअपॉइंट होके नहीं जाएगा। ये तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि पहले भी काफ़ी सारे क्लाइंट यहाँ पे आए हैं, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर आए हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा फीडबैक दिया यहाँ का और हम दोबारा से आए आपको यहाँ का स्टॉक दिखाने। बट फिर भी यहाँ की एक बार स्टार्टिंग रेंज जानते हैं क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग रेंज बहुत अट्रैक्टिव रहती है। तो रजत जी, गाड़ी लेनी है तो स्टार्टिंग रेंज कितने रहेगी? डीजल में, पेट्रोल में, दोनों में हमारे पास 2 लाख का स्टार्टिंग प्राइस है। ठीक है, उसमें 5-10 हज़ार रुपये कम भी हो सकता है। ओके, बट 2 लाख रुपए एक बेंच मार्क आप लेके चलिए। ठीक है, स्टार्टिंग प्राइस हमारा 2 लाख है। देखें फिर आज स्टॉक। प्लीज़ तो अब चलते हैं सीधा स्टॉक के पास, आइए। प्लीज़। ओके दोस्तों, अब आपका बहुत बहुत स्वागत है माय कंट्री माय राइड के एक और व्लॉग में। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं रियल वैल्यू कार्स का एक बहुत ही बढ़िया इंडियन सेगमेंट का स्टॉक। तो रजत जी, सबसे पहले क्या दिखा रहे हैं? जी, ये SX4 है, Okay. टॉप ऑफ द लाइन मॉडल है, ठीक है, 2009 का है। ओके, इसमें अलॉयज, एयरबैग्स, ABS और पेट्रोल वर्जन है। ठीक है, थ्रू आउट पेट्रोल पे ड्रिवन है। ओके, नो CNG हैज एवर बीन फिटेड। ओके, ये एक यूनिवर्सल चॉइस है मारुति का लग्जरी गाड़ी के हिसाब से। ठीक है, इसके अंदर सारे फीचर्स हैं ओके। और फ्रैंकली स्पीकिंग मेरी मारुति की पसंदीदा गाड़ी है। सीरियसली? जी बिल्कुल। एवरेज बताओगे एक बार? एवरेज सर 10-12 है, बट ये लग्जरी है। ओके, इसमें एवरेज से ज़्यादा कंफर्ट और राइड क्वालिटी मैटर करती है। बहुत बढ़िया। अब इसके मॉडल के हिसाब से क्या डिमांड है इसकी? जी, इसका 250 प्राइस है। ओके। 2009 मॉडल है। ओके। और बहुत ही क्लीन गाड़ी है ये। 2.5 लाख रुपए? जी हाँ। 2.5 लाख में आपको मिलेगी सन 2009 मॉडल की गाड़ी, जो कि रजत जी ने बताया कि मारुति की लग्जरी गाड़ियों में आती है। तो आप चाहे तो इसकी डील क्रैक कर सकते हैं। और अगर कोई आउटसाइडर है तो NOC के लिए 100% NOC सभी गाड़ियों में प्रोवाइड हो जाएगा। ओके, फाइनेंसिंग सिर्फ दिल्ली और NCR के लोगों के लिए ही है। ठीक है। आप ये चीज़ माइंड करें कि जो फाइनेंस है वो पैन इंडिया अवेलेबल नहीं है, बट दिल्ली NCR वालों के लिए फाइनेंस हो जाएगा। बट अगर आप NOC चाहते हैं अपने स्टेट की तो वो यहाँ से रजत जी आपको अवेलेबल करा देंगे, बिल्कुल। ताकि आप अपने स्टेट में ले आके उसे रजिस्टर्ड वहीं करा सकें। जी। तो अब चलते हैं आगे। अब ये गाड़ी पता क्या, ये गाड़ी पता नहीं, मेरे दोस्त कहते हैं कि ये गाड़ी बहुत बढ़िया है। जी, मैं जब फर्स्ट टाइम शोरूम में गया, हाँ, जब ये सिविक लॉन्च हुई थी 2007-8 में, ठीक है,
मुझे लगा ये एक फ्यूचरिस्टिक गाड़ी कहाँ से आ गई है। सीरियसली सीरियसली, इसका डैशबोर्ड, अंदर इंटीरियर, इसकी लुक, आज इतने साल बाद भी इस गाड़ी ने अपना प्रीमियमनेस लूज नहीं किया है। बिल्कुल जी। हमारे पास क्या मॉडल खड़ी है? ये VMT है, टॉप ऑफ द लाइन, ओके, मैनुअल ट्रांसमिशन में। ठीक है। 2011 मॉडल है ये। 11 मॉडल है। जी। आस्किंग 350 का प्राइस इसका हो जाएगा। 3.5 लाख। जी। 3.5 लाख आस्किंग है। किरण जी, क्या 3.5 लाख में भी माई कंट्री माई राइड के सब्सक्राइबर्स के लिए नेगोशिएट हो जाएगा या नहीं हो माई जाएगा? कंट्री एंड माई राइड हमारे दिल के बहुत पास है। ओके। और हमारे को काफ़ी अच्छा रिस्पांस वहाँ के लोगों से मिला है, उनके जो सब्सक्राइबर्स हैं बिल्कुल, उनसे हमेशा ही अच्छा रिस्पांस मिला है। तो और उनके लिए डेफिनेटली जो बेस्ट प्राइस होगा वो कर देंगे, ऑन द स्पॉट हम करेंगे। बहुत बढ़िया बात लगी। तो अब चलते हैं आगे। SX4 मुझे दोबारा दिख रही है, जो लग्जरी बताई थी। नाउ आपके पास कलर ऑप्शन आ गया आई थिंक। जी नहीं, ऑप्शन भी ऊपर है। जैसे? वो जो गाड़ी आपने देखा था वो 2009 में था। ओके, अब ये 2013 देख rहे हैं हम। 13 है, जी हाँ, यानी 4 साल ऊपर। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी पसंदीदा गाड़ी है। ओके, और SX4 ZXi एक प्रीमियमनेस पूरा ऊज आउट करती है ये गाड़ी। ठीक है, इसमें अलॉयज, एयरबैग्स, ABS, ऑडियो कंट्रोल, स्टीयरिंग पे सब कुछ है। सब कुछ लोडेड है। जी हाँ, मुझे ये वैल्यू फॉर मनी दिखाई देता है। अगर 2013 मॉडल आपको ये 375 360 में मिल जाता है, दिस इज अ वेरी गुड बाय। आपने क्या आस्किंग रखी है इसकी? इसका 375 ही आस्किंग प्राइस है। 375। जी हाँ। 3,75,000 रुपये है जी इसका प्राइस। अब चलते हैं आगे। अब जो आज वैसे इंडिया में 2020 बहुत चलता है, तो इसलिए मैं इस गाड़ी को 20 के नाम से ही जानता हूँ, क्योंकि ये रहने वाली है i20। कौन से ईयर की शेप है जी ये? 2014 है। ओके। 2014 में 2 शेप्स थी। ठीक है, बाई चांस हमारे पास दोनों ही अवेलेबल है। बहुत बढ़िया। ये 2014 मार्च अप्रैल का गाड़ी है। ठीक है, तो ये उसको हम 2014 ओल्ड शेप कह सकते हैं। ठीक है। बट प्राइस में भी बहुत फर्क है। ये 390 की प्राइस में है गाड़ी है। 390। जी हाँ, 3,90,000। ओके। i20 मैग्ना ऑप्शनल है ये गाड़ी। अच्छा, मैग्ना ऑप्शनल है जी ये, हाँ, जी जो आपको मिलेगी 3,90,000 आस्किंग है, जो कि 2014 रहने वाली है, यानी ऊंचा ही मॉडल है। जी हाँ, जी। तो अब चलते हैं आगे। सेडान है हमारे पास करने के लिए। टोयोटा की गाड़ी का सबसे पहले जानना चाहूँगा रिस्पॉन्स कैसा रहता है? एक एक्सक्लूसिव क्लाइंटेल है इसके लिए। ओके, जो क्वालिटी को अप्रिशिएट करते हैं, ठीक है, वही लोग टोयोटा की तरफ अप्रोच करते हैं। बहुत बढ़िया। हम ये कौन सी है? ये टोयोटा एल्टिसी है, 2010 मॉडल है। ओके, और 390 इसका आस्किंग प्राइस है। 390। जी हाँ, 3,90,000। ये G वेरिएंट है, जिसमें अलॉयज कंपनी से आते हैं, एयरबैग्स कंपनी से आते हैं, वुडन इंटीरियर कंपनी से आता है इसमें। तो आप ये कह रहे हैं कि 390 में आपने अभी 2 ऑप्शन दिखाए कि i20 भी आप देख सकते हैं, जी, और जी, अपने को सेडान गाड़ी भी बिल्कुल दिखेगी। बिल्कुल। और ये जो गाड़ी दोबारा आपको मेंशन कर रहा हूँ, ये वाली जो लाइन हम आपको दिखा रहे हैं, दैट इज़ नॉट अ डीजल कार। ये सारी पेट्रोल कार्स हैं। पेट्रोल कार हैं, जी। जिनकी वैलिडिटी दिल्ली NCR वालों के हिसाब से 15 years का। 15 साल जी हाँ, होती है। अब बात करते हैं इसकी टोयोटा की। इस गाड़ी का आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि ये गाड़ी किस कैटेगरी को जा रही है? कोई क्लाइंट है इसका? इकोनॉमिकल गाड़ी है। ओके, सेडान, मिनी सेडान कह सकते हैं। ठीक है, अंडर 4 मीटर्स के अंदर है। ठीक है, इंजन क्वालिटी टोयोटा की एज यू नो अल्टीमेट होता है, बिल्कुल, कोई खर्चा नहीं मांगती, लोअर सर्विस कॉस्ट होता है, ओके, वैल्यू फॉर मनी है। जिस आदमी को एक फैमिली के लिए गाड़ी चाहिए, हाँ, इनमें ये भी है कि वो CNG लगाने के बाद भी ओके, बूट स्पेस बचता है। बचता है, हाँ। जी हाँ, कहीं आपने बाहर ट्रैवल करना है, CNG लगा के आप दिल्ली में कम्यूट कर लें, आप उसके बाद पीछे जगह में आपके सामान रखने के लिए है। ठीक है, आप छोटी गाड़ी किसी में CNG लगाते हैं तो वहाँ थोड़ा सा इशू रह जाता है, बिल्कुल। बूट स्पेस बिल्कुल खत्म हो जाता है। वो प्रॉब्लम इस गाड़ी में नहीं है। कौन से साल की है? 2011 है। ओके, 290 इसका आस्किंग प्राइस है। 290। जी हाँ, जी हाँ। बट एज वी सेड कि माई कंट्री माई राइड के लिए डिस्काउंट होगा। मतलब आप ये कह रहे हो कि अगर एक 5 लाख का बजट है गाड़ी लेने के लिए इंडियन सेगमेंट की, तो ऑप्शन बहुत हैं। 5 लाख में आप काफ़ी ऑप्शंस कवर हो जाती हैं। ओके, अच्छी गाड़ियाँ आपको मिल सकती हैं, वैल्यू फॉर मनी मिल जाएंगी आपको गाड़ी। मतलब जैसा आपका नाम है वैल्यू, जी, वैसी हाँ, गाड़ियाँ मिलेंगी। हमारा कारण ही यही है, हमने रियल वैल्यू पे ही गाड़ी बेचना चाहते हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी डील करते हैं, बहुत ही अच्छा नेचर है हमारे रजत जी का, तभी हम इनके पास आते हैं। वैसे मिलने भी हम कभी कभी आ ही जाते हैं इनके पास। तो अब दोबारा से मुलाकात हुई है और आपको दिखा रहे हैं बहुत ही बढ़िया स्टॉक। होंडा सिटी कैसी गाड़ी है ये बताएं? यूनिवर्सल चॉइस है सेडान में। ओके, अगर आप थोड़ा सा टोयोटा एटियोस वगैरह 4 मीटर वाले सेगमेंट से बढ़ते हैं तो शेयर लग्जरी है, डाउन टू अर्थ प्राइसेस कहेंगे हम इसको। बहुत बढ़िया। मॉडल क्या है? ये 2011 है। ओके, एंड इसका 390 आस्किंग प्राइस है।
390। जी हाँ जी। मुझे बार बार 390 अब मेरे को लग रहा है कान में चार नहीं कह रहे आपको, 4 नहीं कह रहे, हम 4 कहते कहते रुक रहे हैं, क्योंकि आपने पहले ही कहा कि प्राइस ऐसा होना चाहिए कि हमारा कस्टमर कहीं भी हो वो आए इसको देखने के लिए। बहुत ही रीजनेबल प्राइस रखे हुए हैं भैया ने। 390 इसका भी प्राइस है। और ये मॉडल था सन 2011 का मॉडल में भी ये VMT मॉडल है। ओके। इसमें अलॉयज एयरबैग्स कंपनी से आते हैं। बहुत बढ़िया। अब ये देखो एक और ऑप्शन आ गया, एक और है 2013 में है हमारे पास होंडा सिटी। ठीक है। बहुत ही क्लास है इसमें, क्रोम ग्रिल है, जैसे दोनों गाड़ियों में फर्क देखेंगे आप। हाँ जी, हाँ जी। इसमें ग्रिल का फर्क है। एंड दिस इज ऑल्सो SMT, बट फीचर्स इसमें VMT वाले हैं। ओके। जैसे उस टाइम पे कंपनी ने अलॉयस कंपनी से देने शुरू कर दिए थे SMT में। बहुत बढ़िया जी। ऑडियो कंट्रोल स्टीयरिंग में है, डुअल एयर बैग्स है इसमें भी। ओके। और 490 इसका आस्किंग प्राइस है। 490। जी हाँ जी। 4,90,000 मॉडल रहने वाला है, सन 2013 मॉडल है। जी हाँ। अब सियाज का बहुत सारे भाई कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि हमें सियाज खरीदनी है। अब देखते हैं कि ये किस प्राइस में खड़ी हुई है सियाज, तो क्या मॉडल है? ये 2015 का मॉडल है। ओके। ZXi वेरिएंट है और कंपनी अलॉयज एयरबैग्स जो सारे फीचर समझ लीजिए SX4 में थे, जो मेरी पसंदीदा गाड़ी में थे, जी जी, वही आप समझ लीजिए इसमें आ गए हैं। इसमें भी टायर्स ब्रांड न्यू, कंपनी अलॉयज, ब्यूटीफुल कार, बहुत ही सुंदर गाड़ी। एवरेज का एनी आइडिया? अराउंड 13-14 निकाल देती है, बट इट ऑल डिपेंड्स कि आप कैसे गाड़ी ड्राइव करते हैं। हाईवेज पे दे देगी 15 ये? आराम से निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये एडवांस इंजन्स हैं। ओके। और इनका फोकस ज़्यादा माइलेज पे ही। बहुत बढ़िया। अच्छा रजत जी, एक बात बताएं, जैसे काफ़ी सारे हमारे सब्सक्राइबरों का ये सवाल आता है, जैसे आपके पास तो मल्टी ब्रांड की इंडियन कार्स खड़ी होती हैं। जी हाँ जी। तो अगर हम बात करें जैसे मारुति की सर्विसिंग की, अगर आउटसाइड करवाते हैं या फिर होंडा की, Hyundai की, टोयोटा की, तो अप्रॉक्स फिगर अगर ऐसी गाड़ी ले लेता है कोई हमारा सब्सक्राइबर, तो एक आइडिया दे दो कि मेंटेनेंस कितनी बैठ जाती है? देखिए, किसी भी गाड़ी को आप बाहर से मेंटेन कराते हैं, हाँ। आपका 2000 से अंदर में पेट्रोल की गाड़ी सर्विस हो जाएगा। अच्छा जी। हाँ जी। अगर आप देखिए उसमें आपका ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर और ऑयल, ये 3 पार्ट्स जो होते हैं मेन होते हैं। जी, मेन रेगुलर बेसिस पे जो चेंज होते हैं। हाँ, ये आप एक रनिंग आप सर्विस जिसे कहते हैं, उनमें ये होता है। बहुत बढ़िया। बाकी कंपनी में आप जाते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 6 से 7 हज़ार रुपये वो बिल पेट्रोल की गाड़ी का बनाएगा। इसकी डिटेल थी, ये सन 2015 की है। अब इसके क्या पैसे हैं? जी, ये 575 का है गाड़ी। 575 जी, 5,75,000। 575 की मिलेगी आपको सियाज, आप चाहें तो खरीद सकते हैं। अब आते हैं 20। भाई सीरियसली बहुत अच्छी गाड़ी है। ये मेरी पेट्रोल में स्मॉल सेगमेंट में सबसे प्रीमियम है। बहुत बढ़िया। दिस इज द एस्टा वेरिएंट। एस्टा जी हाँ, टॉप मॉडल विद द पुश बटन स्टार्ट, ओके, डायमंड कट अलॉय रिम्स, डुअल एयर बैग्स एंड एज यू नो i20 इज i20। सीरियसली एलीट है, कुछ बताने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे इसके पैसे ही बताते हैं। अब आप बताओ। जी, 550 का प्राइस है इसका आस्किंग। मॉडल है सन 2014 ही है ये भी, जैसे हमने पहले बताया था 2014 वो मार्च अप्रैल का था। हाँ। ये सितंबर अक्टूबर का है। एक तो इसमें वेरिएंट अपडेट हो गया, ओके, एंड शेप चेंज हो गया। शेप चेंज हो गया। दोनों चीज़ों की वजह से प्राइस शूट अप कर गया। बिल्कुल, क्योंकि ये एस्टा टॉप मॉडल है, वो मैग्ना था, तो फ़र्क तो आना है। बट इसका जो आस्किंग है वो 5.5 लाख है, उसका था 390। तो मैंने वही कहा आपको, अगर आपका 5 लाख या 6 लाख तक का बजट है तो आप इंडियन सेगमेंट में रियल वैल्यू कार्स पे अपनी गाड़ी देख सकते हैं। तो अब बात करते हैं ऑल्टो K10। भाई ये तो इंडिया की शान हो गई है गाड़ी, जिसे हम कहते हैं ऑल्टो K10। सही तो कह रहा हूँ मैं? वी हैव सेव्ड द बेस्ट फॉर द लास्ट इन दिस लाइन। सीरियसली? हाँ जी, ये हमारा सबसे डिस्प्ले पे है, समझ लीजिए शो स्टॉपर है। बिल्कुल रोड पे है गाड़ी ये वाला। क्या डिटेल है शो स्टॉपर की? ये 2010 दिसंबर का है। ओके। ऑल्टो K10 है। ठीक है। लोएस्ट मेंटेनेंस कार है। ठीक है। एवरेज वाइज इट इज द बेस्ट। ओके। एंड वैल्यू फॉर मनी है। कौन से साल का ये गाड़ी है? 2010 दिसंबर का है। पैसे कितने होंगे इसके? 2 लाख इसका आस्किंग प्राइस है। 2 लाख रुपए। और कोई बहुत ज़्यादा नेगोशिएशन है नहीं इसके अंदर। ठीक है, तो ये आपको बता दिया 2 लाख रुपए की जो स्टार्टिंग रेंज बताई थी रजत जी ने, वो ये गाड़ी आपको दिखा दी है। तो आप चाहें तो इसकी डील क्रैक कर सकते हैं। अगर आपको NOC चाहिए गाड़ी की अपने स्टेट की, तो वो भी यहाँ से प्रोवाइड हो जाएगी। तो पेट्रोल गाड़ी इज ओवर या फिर अभी बची है? सर, अभी और ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप जहाँ खड़े हैं वो मैक्सिमम स्टॉक होता है गाड़ियों का, आपको पता है। बहुत सारी गाड़ियाँ रखी हुई हैं। तो अब चलते हैं और स्टॉक देखने। आइए प्लीज़। तो अब हम आपको दिखाएंगे रियल वैल्यू की और पेट्रोल कार जो रजत जी हमें लेके आए हैं। बहुत सारा स्टॉक रखा हुआ आप सबके लिए। तो अब कौन सी देख रहे हैं हम? जी, हम होंडा ब्रेव देख रहे हैं। ओके। 2016 मॉडल है। ठीक है। VX टॉप वेरिएंट है। ठीक है। अलॉयज, एयर बैग्स, ABS सारे फीचर्स हैं। ओके। जो एक स्मॉल कार में आप चाह सकते हैं वो सारे फीचर्स हैं इसमें। क्या ये
हैचबैक कैटेगरी में आती है या फिर कोई और क्लास में आती है? हैचबैक ही है, बट Okay. प्रीमियम हैचबैक है। Premium इसको। hatchback। जी हाँ, अब हैचबैक में ऑल्टो भी स्टार्ट होती है, हाँ जी, हाँ जी। 800 LXi भी स्टार्ट होता है, और ये होंडा ब्रेव VX है। बहुत बढ़िया। इसमें आप बटन दबाते ही आपके साइड ग्लासेस खुलते हैं, अच्छा, और अलॉय रिम्स हैं, एयर बैग्स हैं, ABS, ये सब कंपनी फिटेड है। बहुत कोई बढ़िया। भी इसमें रिफर्ब नहीं हुआ, ये जैसा गाड़ी कंपनी से आता वैसे ही है। टायर्स और एवरीथिंग इज इन परफेक्ट कंडीशन फ्रॉम द कंपनी इटसेल्फ। आस्किंग प्राइस इसका 450 का है जी। 4.5 लाख। जी हाँ जी। 4.5 लाख में आपको मिलेगी ये। अब चलते हैं पीछे, क्योंकि पेट्रोल की मुझे ऐसा लग रहा है कि क्या ये दोनों सेम है या अमेज? जी नहीं, वो होंडा हाँ। ब्रायो है, ये ब्रायो में सेडान आ गया, जैसे सेडान, आप पूछ रहे थे हाँ। ना हैचबैक। बिल्कुल बिल्कुल। वो हैचबैक था, हम्म। नाउ दिस इज सेडान। अब इस- फीचर्स इसमें भी ऑलमोस्ट सारे वही हैं। अब इसकी आप Airbags- प्रोफाइल देखो आप, तो इसकी क्या डिटेल है जी? वही जैसे ब्रायो के फीचर्स थे वैसे ही हैं। ठीक है। अलॉयज, एयर बैग्स, ABS, Okay. इनबिल्ट कंपनी स्टीरियो, हम्म, टायर्स ब्रांड न्यू। ठीक है। आप जो एक छोटी गाड़ी सेडान से आप चाहते हैं ना, वो सब आपको इस गाड़ी में मिलेगा। इसको आप पेट्रोल में रखना चाहें पेट्रोल में, CNG फिटमेंट करवाना चाहें CNG फिटमेंट करवा सकते हैं। अब CNG से याद आया, आज रियल वैल्यू पे आपके लिए CNG का स्टॉक भी बहुत खड़ा हुआ है, तो इस वीडियो को पूरी देखना। काफ़ी सारी गाड़ी है अपने जी हाँ, पास। जी हाँ, जी हाँ। इसकी डिटेल बता दें फिर, क्या पैसे हैं? 2013 है और इसका 375 प्राइस है इसका। 375, यानी मैं आपको बार बार वो चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आपके पास एक 5 लाख का बजट है तो ऑप्शन बहुत है यहाँ पे। बहुत अच्छे, 5 लाख के अंदर तो ऑलमोस्ट 90% से हमारा 90% स्टॉक कवर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तो अब पेट्रोल में हमारे पास और क्या है? आइए, ये हमारे पास अभी होंडा ब्रेयो है, ओके। आप ये देख सकते हैं। अच्छा, ब्रेव काफ़ी सारी हैं अपने पास हैं। होंडा हमारे यहाँ पे एक द्वारका में एक यूनिवर्सल चॉइस है। ओके। हम जहाँ रहते हैं वहाँ स्विफ्ट से ज़्यादा होंडा की गाड़ियों को प्रेफर किया जाता है। बहुत बढ़िया। अब इसकी क्या डिटेल है? ये 2012 है ओके, और एब्सोल्युटली क्लीन कार है। ठीक है। वो VX था वेरिएंट जो आपको पहले दिखाया, अब ये Okay. SMT वेरिएंट है। ओके, हाँ जी, फीचर्स में थोड़ी सी कमी है, Okay. बट इंजन ऑलमोस्ट सेम ही है। और प्राइस में फ़र्क है? प्राइस में बिल्कुल फ़र्क है, ये 2,90,000 का है। 290 में। जी हाँ, मॉडल है सन 2012। 2012 मॉडल है। जी। तो ये रही पेट्रोल की गाड़ी है। अब पेट्रोल, एक और ऐसा ओह माय गॉड, मतलब चलो ये बहुत अच्छी बात करी आपने कि सेंट्रोल लेके आए हैं आप। जी हाँ, सेंट्रो ये गाड़ी अवेलेबिलिटी नहीं होता। इसकी तो मुझे ऐसा लगता है शेप भी चेंज हो गई है, लेकिन ये वाली जो शेप है ना सेंट्रो जिंग वाली, जी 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 ये सबसे क्लासी थी। लोग आज भी इस गाड़ी की वैल्यू जानते हैं। जी, इसको लोग मांगते हुए आते हैं, पूछते हैं कि हमें सेंट्रो चाहिए। जो इसको चला चुके हैं वो इसके फैन हैं। आप समझ लीजिए ये गाड़ियों की बुलेट है। जिसने एक बार सेंट्रो रख ली वो हाँ। फिर सेंट्रो ही ढूंढ रहा होता है। सेंट्रो में CNG सक्सेसफुल है? 100% कामयाब है। पेट्रोल की जितनी भी आपकी कोरियन गार्ड्स हैं, हाँ। जापानीज कार्स हैं, ओके, इन सब में CNG सक्सेसफुल कामयाब है। बहुत बढ़िया। इसकी क्या डिटेल है? 2013 है और 2,40,000 इसका आस्किंग प्राइस है। 240। 2,40,000 इसका आस्किंग प्राइस है। 240 में मिलेगी आपको ये गाड़ी। तो अभी तक हमने आपको रियल वैल्यू की वैरायटीज ऑफ कार दिखाई। एक और रह गई है पेट्रोल, फाबिया रह बट गई है देखो हमारे पास, अभी वो भी एक देख और लीजिए। रह गई है। अब फाबिया की, अच्छा स्कोडा प्रोडक्ट, स्कोडा प्रोडक्ट है, फाबिया है, सॉलिड एंड स्टडी कार है, हेडरूम लेग रूम ऑप्टिमम है, ओके, मैक्सिमम हेडरूम लेग रूम मिलेगा, ठीक है। एंड वेरी डिसेंटली प्राइस। ये 2 लाख इसका आस्किंग प्राइस इसका भी है। 2011 मॉडल, 2 लाख रुपए। 2 लाख रुपए में 2011 मॉडल। अब ये देखो, आपको अगर स्कोडा की प्रोडक्ट चाहिए और आप कह रहे हो कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, तो 2 लाख में आपको वो वाला मॉडल दे रहे हैं, वो भी पेट्रोल का, जो कि रहने वाला है सन 2011, जिसकी अभी भी वैलिडिटी अभी भी काफ़ी है। 2026 तक है। सेफ्टी वाइज दिस इज द सेफेस्ट कार। बहुत बढ़िया। जी हाँ, सेफेस्ट कार है। हेडरूम लेग रूम हर तरह से कंप्लीट गाड़ी है ये। तो अब क्या दिखा रहे हो? अब CNG की गाड़ी दिखाते हैं आपको। तो अब देखते हैं आप सीधा CNG गाड़ियाँ। ओके दोस्तों, अब रजत जी के साथ हम देखेंगे CNG लवर्स के लिए भी यहाँ पे बहुत ऑप्शन खड़े हैं। तो सबसे पहले जो ऑप्शन हम देखेंगे वो देखेंगे ईऑन। सही कह रहा हूँ जी? जी हाँ, Hyundai की ईऑन है। ओके, जैसे मारुति का स्टार्टिंग सेगमेंट ऑल्टो है, ठीक है। Hyundai का स्टार्टिंग सेगमेंट ईऑन ईऑन है जी। ठीक है। CNG के साथ है, ओके, सिंगल ओनर गाड़ी है, ओके। और 2,25,000 का मिल जाएगा ये। 2,25,000। जी हाँ, और ये CNG मॉडल है सन 14। 2014 है। CNG का तो वैसे कहते हैं कि CNG जिस गाड़ी में लगी होती है तो आप टेंशन फ्री हो जाओ। सर इकोनॉमिकल है। हाँ, आप गाड़ी चाहते हैं गाड़ी का कंफर्ट भी मिले और मुझे जेब पे चुभे भी नहीं, ओके, तो आप CNG की तरफ ही जाएंगे। बहुत बढ़िया। सो नाउ अपने पास यार ये तो कलर ऑप्शन आ गए हैं। जी हाँ, कलर ऑप्शंस है जी ईऑन में। क्या मॉडल सेम है? वेरिएंट सेम है। नहीं, दिस इज 2013 ओके, और ये भी CNG के साथ है। ओके। हाँ जी, ये भी 225 का ही है। 225, जी हाँ, विद CNG। यानी 2 लाख
25,000 रुपये में आपने 2 ऑप्शन दिखा दो दिए options बताए। सीएनजी के। जी हाँ। और देखने हमें। ये लो जी, और लीजिए गाड़ी आप सीएनजी में, जैसे कह रहे हैं ये एसेंट है, सेडान भी है, लग्जरी भी कह सकते हैं इसको आप, ओके। इकोनॉमिकल भी है, और इसमें सीएनजी भी है। एसेंट गाड़ी हमने जब यहाँ की रियल वैल्यू की जब शूट करी थी वीडियो, तो इनके जी। पास एक एसेंट थी जो इतनी बढ़िया कंडीशन में थी। जी, अब जी। ये समझ लो शायद वो सीएनजी थी। नहीं, वो सीएनजी नहीं थी, बट हाँ। वो जिस दिन आपने मेरा वीडियो अपलोड किया था, हाँ। वेरी नेक्स्ट डे हाँ। एक अप्रिशिएटिंग बाहर आया था जो उसकी क्वालिटी को समझा था, बिल्कुल। और उसी दिन वो ले गए थे। सीरियसली, और ये भी बिल्कुल उसी क्वालिटी की एसेंट खड़ी हुई है। जी हाँ। बट ये अब इसमें ऑन टॉप ऑफ द लाइन ये बात आ गई कि ये सीएनजी भी है। जी हाँ जी, बिल्कुल सीएनजी के साथ गाड़ी है, 2011 मॉडल है, ओके। और प्राइस इसका भी 2,25,000 है। 2,25,000 में सेडान का भी ऑप्शन खोल दिया। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और ऑप्शन देखें। और आप जैसे चाह रहे थे तो आप ये देख सकते हैं, i10 जैसे हम जानते हैं यूनिवर्सल चॉइस ये भी है। बिल्कुल। दिस इज ऑल्सो विद सीएनजी। अच्छा। टायर्स ब्रांड न्यू है, ओके। एंड वेरी क्लीन कार। मॉडल 2011 है, ओके। और 250 इसका आस्किंग प्राइस है। 250। जी हाँ, थोड़ा सामने का फर्क कर देना, नहीं तो सारी सवा दो हाँ, मैं लाख वही तो रुपए कह रहा में आ हूँ। जाएगी। बट फिर भी ठीक है, अगर आपकी जेब में 2.5 लाख रुपए पड़े हुए हैं तो आपके पास सीएनजी के अभी बैठे बैठे हमने आपको 4 ऑप्शन दिखा दिए। जी हाँ। और ये तो वीडियो जब हमने बनाई है तब ये ऑप्शन खड़े हुए हैं, लेकिन जब आप आएंगे तो हो सकता है रजत जी के पास और आपको और ऑप्शंस आती रहे मिल जाए। बिल्कुल बिल्कुल। सीएनजी डन। बिल्कुल जी, सीएनजी अभी अब- फिलहाल डन। लेट्स मूव ऑन टू डीजल नाउ। अब चलते हैं सीधा डीजल के पास आइए। जी। ओके दोस्तों, तो अब पेट्रोल और सीएनजी की गाड़ी दिखाने के बाद अब रजत जी के साथ हम आ गए हैं डीजल पे। डीजल की कौन सी गाड़ी पहले आप दिखाना चाहेंगे? वैल्यू फॉर मनी, ओके। 2 लाख रुपए स्टार्टिंग प्राइस, जैसे हमने बताया था। पेट्रोल में, डीजल में, दोनों है। ये डीजल में शेवरले बीट है, ओके। 2011 मॉडल है, ठीक है। और ये भी 2 लाख रुपए इसका आस्किंग प्राइस है। देखो 2 लाख रुपए की जो स्टार्टिंग आपको बता रहे थे, जबकि एक गाड़ी नहीं है 2 लाख की कैटेगरी में। आपको डीजल गाड़ी चाहिए तो आपको 2 लाख में बीट अवेलेबल है। बीट का मेरे को एक मिथ सा बना हुआ है, आप वो चीज़ क्लियर करें। मैंने बहुत लोगों के मुंह से सुना है कि ये एवरेज वाइज बहुत बढ़िया होती है। क्या ये बात सच है कि नहीं है? ये हाँ? फैक्ट है। मिथ ये है कि इसका स्पेयर पार्ट नहीं मिलता। अच्छा। ये गलत है। स्पेयर पार्ट सारा दिल्ली में हर Available है। जगह अवेलेबल है, ओके। इंपोर्टर्स के पास हर एक चीज़ का। आप गाड़ी देखिए, इसमें कोई भी पार्ट मिसिंग नहीं है, ओके। और इट्स एब्सोल्युटली फंक्शनिंग कंडीशन। कोई भी ऐसा ज़रूरत नहीं है कि आपको जो सामान बाहर नहीं मिलेगा। काफ़ी सारे लोगों के मुंह से मैंने इसकी माइलेज का सुना है, एक बार आपके मुंह से भी सुनना 25 प्लस की एवरेज निकालती है माय सर। गॉड, ये तो सच्चाई होगी है। जी जो हाँ। भी बोलता है 25, 22 इतनी एवरेज बोलता है तो इतना मतलब इरफान, देती है। एक और बात है, क्या? आप अगर इस छोटी गाड़ी को आप चलाएंगे और आप 100 प्लस भी चला रहे हैं, जी। जो स्टर्डीनेस हम्म। आपको बीट में महसूस वो। होगी, वो आपको सेंट्रो, वैगन आर में बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। तो गारंटी है। तो ये तो ये बात होगी 2 लाख रुपए में बहुत बढ़िया चीज़ है। जी, आप बिलीव करिए, जब तक ये कंपनी शेवरले हिंदुस्तान में थी, तब तक बीट गाड़ी बिकने के लिए ही नहीं आई, बहुत बढ़िया कोई भाई, बेचने ही नहीं आता था सर। बहुत बढ़िया। तो अब चलते हैं नेक्स्ट गाड़ी की तरफ जो रहने वाली है स्विफ्ट डिज़ायर। डीजल है, मैं आपको बराबर बता रहा हूँ, अब डीजल की लाइन शुरू हो गई है। अब ये सारी डीजल कार है, इसकी डिटेल क्या है जी? जो डिज़ायर है, इसको तो कोई आदमी ना ही नहीं कह सकता। सही बात जी, है। इसके अंदर वाइट कलर, दिल्ली नंबर, सिंगल ओनर, ओके। यूनिवर्सल चॉइस सर। सिर्फ दिल्ली में ही नहीं, इसको पूरे हिंदुस्तान में लोग पसंद करते हैं, और डिजायर्स के लिए रेगुलर हमें राजस्थान, यूपी हर जगह से कॉल आता है। इसका मॉडल क्या है? 2014 है, ओके। और 4,25,000 इसका आस्किंग प्राइस है। बहुत बढ़िया। तो अब चलते हैं नेक्स्ट गाड़ी की तरफ जो रहने वाली है, आई थिंक फिर ओ अगेन ना ये डीजल में भी है। जी हाँ, मैंने कहा ना, मुझे SX4 गाड़ी ही बहुत पसंद है, तो मैं चाहता हूँ मेरे मैक्सिमम क्लाइंट्स जो हैं वो SX4 को चलाएं और इसको एंजॉय करें। चलो आपसे एक बात पूछते हैं, SX4 की आप बात बता रहे हो, जी। अगर अपने पास डिज़ायर भी खड़ी हुई है, जी हाँ, दोनों की ड्राइविंग में कैसा फ़र्क है? बहुत फ़र्क है। डिज़ायर का मेन फोकस है एवरेज पे, ओके। एंड SX4 का पावर, कंफर्ट एंड And लग्जरी। luxury, जी, okay. कोई भी कंपनी जब सेम दिखने वाली गाड़ियों में 3 लाख रुपए या 3.5 लाख रुपए का फ़र्क करती है, जी। तो वो क्वालिटी में फ़र्क होता है तभी करती है। ओके। वो और अगर नहीं होगा तो वो जस्टिफाइड नहीं है। इसकी क्या डिटेल है, क्या मॉडल है और क्या पैसे हैं इसके? जी, ये 2014 है, और 3,90,000 इसका आस्किंग प्राइस है। 390। है ये भी 2014 जैसे हमारी डिज़ायर थी, ओके। बट
बीइंग नॉट द यूनिवर्सल चॉइस, इसकी रीसेल वैल्यू थोड़ी कम होती है, Okay. तो इसीलिए इसकी डिमांड थोड़ी सी कम करी गई है। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे। अब आपको दिखाते हैं कि ये तो नई करंट शेप आ गई है, यूँ समझो आप। i10 ग्रैंड है। i10 ग्रैंड है, डीजल में है, ओके, स्पोर्ट्स वेरिएंट है, ठीक है। एंड ब्यूटीफुल कार। अगर आप छोटी गाड़ी जैसे मैं अगर कहूँ तो आप सर्वगुण संपन्न कहेंगे इस गाड़ी को। जी हाँ, बिल्कुल छोटी ठीक है, दिल्ली के हिसाब से एवरेज बहुत अच्छी है, कंफर्ट है, लग्जरी सब कुछ है गाड़ी में। और बीइंग अ डीजल आपका बूट स्पेस भी पूरा बचता है इसके अंदर। मतलब आपने तो पूरी इसके ऊपर राम कथा बोल दी, अब तो लेने का मन कर गया। जो सारे सब्सक्राइबर इस टाइम बैठे हुए हैं वो वेट कर रहे हैं। 2016 मॉडल है और 2016 का आस्किंग प्राइस 4,50,000 है। 4.5 लाख। आप पेट्रोल भी लेने जाएंगे तो अप्रोक्सीमेटली आपको 2015-16 का यही प्राइस मांगा जाएगा। बहुत बढ़िया। ये पेट्रोल से 1.5-2 लाख रुपए महंगी है, ओके, बट प्राइस ऑलमोस्ट सेम ही है। बहुत ये बढ़िया। आप लकी हैं कि दिल्ली में ये भी एनवायरनमेंट फैला हुआ है डीजल का, पेट्रोल का, तो इसलिए आपको ये गाड़ी सस्ती मिल रही है। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे नेक्स्ट गाड़ी की तरफ जो रहने वाली है वही 2020 की बात हो रही है। पेट्रोल में भी ऑप्शन खड़े हैं। जी हाँ, एंड और वी अभी हैव डीजल में है। डीजल में भी ऑप्शन है। जी हाँ, कलर सिल्वर है, एस्टा है, मैग्ना है, क्या है? और दिस इज अगेन मैग्ना ऑप्शनल है। Okay. कंपनी इनबिल्ट स्टीरियो, 6 फॉरवर्ड गियर्स ठीक है, एंड 49,000 किलोमीटर चला हुआ है। ओके, और इसमें तो कोई नाव वाली बात ही नहीं है, जैसे मैं आपसे बता ही रहा हूँ। अगर एक हैचबैक स्टार्ट होती है ओके, ऑल्टो से, तो i20 एलीट पे जाके खत्म होती है। जी हाँ, क्या मॉडल है? 2015 है। ओके, और प्राइस इसका जैसे मैंने बताया डीजल का दिल्ली में जो एनवायरनमेंट चल रहा है उसकी वजह से इसकी भी आस्किंग प्राइस 550 ही है। 550। जितने में हम आपको एस्ट्रा बता रहे थे पेट्रोल की, उतने में ही हम आपको एलीट डीजल दे रहे हैं 15 मॉडल। बहुत बढ़िया। 5.5 लाख मिलेगी आपको ये। तो अब चलते हैं आगे, क्योंकि आगे भी बहुत सारी डीजल की गाड़ी रहने वाली है। नाउ आई थिंक वी हैव इन डीजल। अब पहले i20 देखते हैं। i20 है, ठीक है, देखते हैं, क्योंकि हमारी सारी रेंज i20 हमारे पास समझ लीजिए चारों शेप्स जो i20 की आई हैं आज हमारे पास तो सारी अवेलेबल हैं। बहुत बढ़िया। i20 2012 है डीजल में। ओके, और ये गाड़ी मतलब मेरे पार्टनर पर्सनली यूज कर रहे हैं इस गाड़ी को अच्छा अभी लास्ट वीक से, एंड इज मोर देन सेटिस्फाइड विद दिस कार। कह रहा है कि मैं बेचूंगा तो नहीं, ऐसा तो नहीं कह रहे? बेचना है, बट हमें हम गाड़ी वेरली वो ज़्यादा यूज़ करते हैं ठीक है। जिसमें हमें चलाने में अच्छा लगता है। टेस्टिंग ड्राइव है, टेस्टिंग ड्राइव, बट वो एक नई वाली फील आ रही होती है। बहुत बढ़िया। हमें ये 2012 चलाने में 2012 नहीं लग रही। अच्छा, मैं इसका जस्टिफिकेशन आपको देना चाह रहा हूँ कि इस गाड़ी को आप 2012 कह सकते हैं, बट कंडीशन वाइज ये कहीं से 2012 नहीं है। अंडर 3 लाख है ये? नहीं, थोड़ा सा ऊपर है। डीजल बीइंग थोड़ा सा 350 इज द आस्किंग प्राइस। 3.5 लाख। जी हाँ जी, 3.5 लाख में आपको मिलेगी ये वाली डीजल गाड़ी i20। तो अब चलते हैं पीछे। Please, सनी मुझे दिख रही है पीछे। सनी, चाहे वो बॉलीवुड में नाम हो या कहीं भी हो, जी, जी। सनी सनी रहता है। सनी की क्या डिटेल है जी? ये 2014 है, ओके, टॉप ऑफ द लाइन है, ठीक है, XP प्रीमियम है, हम्म, डुअल एयरबैग्स के साथ, अलॉयज, सब कुछ है गाड़ी में, पुश बटन स्टार्ट ओके, एंड एवरीथिंग, Okay. शेयर लग्जरी एट डाउन टू अर्थ प्राइसेस। बहुत बढ़िया। 2014 ये भी आपको SX4 के प्राइस में मिलेगा। 390 इज द आस्किंग प्राइस फॉर दिस। मुझे तो ऐसा लग रहा है अगर 390, अगर 4 लाख भी, जब मैं तो 5 कह रहा था, अगर 4 भी पड़े हैं तो वी हैव लॉट ऑफ आप ऑप्शन। 4 लाख पे ऐसी गाड़ी लेके जा सकते हैं इंडियन गाड़ियों में जो लग्जरी सेगमेंट भी है, ओके, जिनकी मेंटेनेंस भी कम है। जहाँ तक मैं जानता हूँ निसान का इंजन यूनिवर्सली अप्रिशिएबल है, बिल्कुल। लो मेंटेनेंस बिल्कुल। एंड ग्रेट एवरेज के लिए। बहुत हो गया डीजल गाड़ियाँ, बहुत हो गया पेट्रोल गाड़ियाँ। SUV नहीं दिखाओगे क्या? बिल्कुल, SUV वी आर सेविंग द बेस्ट फॉर द लास्ट। अब हम आपको SUVs दिखाते हैं, प्लीज। भाई ये इस गाड़ी का तो पहले मैं थोड़े से 2 वर्ड इस गाड़ी के लिए डेडिकेटेड हैं। ये तो भैया शान है, आन है और बान है। सफारी की वैल्यू जानते हैं लोग। पायनियर इन एक्चुअल SUV इन इंडिया। पहली SUV इंडिया में टाटा लेके आए थे, एंड सेरा टाटा एस्टेट के बाद सफारी ही प्रॉपर SUV थी। ग्राउंड क्लियरेंस, राइड क्वालिटी, लग्जरी, स्पेस, सेफ्टी, यू नेम इट, इसमें सब कुछ है। बड़े बड़े VIPs, मैं आपको बताता हूँ, बड़े बड़े पॉलिटिशियन, हालांकि आज के टाइम में बहुत सारी SUV हाई एंड कार आ गई हैं, बट काफ़ी लोग, मैं तो कहूँगा काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिशियन आज भी सफारी ही यूज़ करते हैं। जी, 2011 मॉडल है और GX वेरिएंट है जिसमें कंपनी एलॉयज आते हैं। ये 375 इसका आस्किंग प्राइस। 4x4 है ये? नहीं, 4x4 नहीं, 4x4 में एवरेज का इशू आ जाता है, ठीक है, वो यूनिवर्सल चॉइस नहीं रहती। 375 375 GX वेरिएंट। सफारी? जी श्योर? श्योर सर, श्योर। 3,75,000 में सफारी मिल जाए तो इससे अच्छी बात हो नहीं सकती। अगर मैं बात करूं, जब भी नहीं आती थी 10 लाख से तो प्लस आती थी सर ये टॉप ऑफ द लाइन है, 13-14 लाख की गाड़ी है ये। ये लो जी, ये वाला वेरिएंट
अब बताओ आप, अब XUV 500 महिंद्रा ने वो गाड़ी निकाली है जिसके W इतने हैं मार्केट में कि समझ नहीं आता कि कौन सा W कहाँ खड़ा है। ये कौन सा है? वही W सबसे ज़्यादा बिकता है, हाँ। जिसमें सारे फीचर्स भी हैं और वैल्यू फॉर मनी वाली फील भी देती है गाड़ी। तो ये W है, W8 W8 रहने वाला है और सन 2013 का है, 2013 मॉडल है, टायर्स ब्रांड न्यू हैं और 7,75,000 इसका आस्किंग प्राइस है। 7,75,000 मिलेगी आपको XUV 500। तो अब 7 सीटर गाड़ी है प्रॉपर, और जब से ये गाड़ी आई है महिंद्रा ने अपनी स्कॉर्पियो की सेल कम कर ली है। वो तो पता ही है। इट इज सब्स्टिट्यूटेड स्कॉर्पियो एब्सोल्युटली इन दिल्ली। बहुत बढ़िया। तो अब चलते हैं आगे, अब देखते हैं। अब ये तो पहले पूछ लेते हैं कि गाड़ी रहने कौन से वाली है, क्योंकि ये काफ़ी लंबी दिख रही है। जी, ये होंडा की मोबिलियो है। ओके। एंड दिल्ली में तो लोगों ने काफ़ी प्रेफर किया है इस गाड़ी को जी, क्योंकि बीइंग अ होंडा इंजन फोकस इनका एवरेज पे ही रहता है। ठीक है। 7 सीटर है, 2015 मॉडल है। ओके। और प्राइस अगर आप सुनेंगे तो आप कहेंगे सच, दिस इज ओनली एट 5,50,000 रुपीज़। 5,50,000 रुपये। 5,50,000 रुपये में होंडा की मोबिलियो जो डीजल में 23-25 के बीच में एवरेज देता है गाड़ी। 7 सीटर है, 7 सीटर गाड़ी, बिल्कुल जीरो मेंटेनेंस। माय आप गॉड। जानते हैं जापानीज गाड़ियों में बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं होता बिल्कुल। होंडा स्पेशल इंजन इंडिया के लिए बनाया है जो एवरेज भी अच्छा दे और मेंटेनेंस भी ना मांगे। बहुत बढ़िया। अब करते हैं रैप, जिसे हम कहते हैं फोर्ड के साथ। ये भी, इसके बारे में भी आपको आइडिया है क्योंकि जो कार लवर्स होते हैं वो भी वैल्यू जानते हैं इस गाड़ी की। ये वो गाड़ी है जो काफ़ी सालों तक दिल्ली में, इंडिया में प्रीमियम पे बिका है गाड़ी। बिल्कुल जी, और काफ़ी हद तक इसने अपना एक डिमांड मेंटेन करके रखा। फोर्ड को मैं कहूँगा 2013 से फोनिक्स की तरह उठाने वाला गाड़ी। स्पोर्टी है। क्या डिटेल है इसकी? 2013 है एंड सारे टायर ब्रांड न्यू है, स्टेपनी अनयूज्ड है। ओके। तो इसीलिए इसका आस्किंग प्राइस 550 है। 550? जी हाँ। तो भाई आज आप वी आर डन, या वी आर डन, फाइनली वी आर डन। तो भैया आज हमने आपको रियल वैल्यू की गाड़ियों का स्टॉक दिखाया, जिसमें हमने आपको दिखाई वैरायटीज़ ऑफ इंडियन कार्स। यानी कहने का मतलब ये है कि रजत जी ने आज 7 लाख रुपए भी नहीं खर्चवाए और सारे ऑप्शन। सिर्फ एक SUV आपको 7 लाख क्रॉस। हाँ, मतलब वो अगर हम काउंट ना करें तो अगर, तो एक मैंने बताया आपको कि एक 5 लाख का बजट है, अगर 4 भी है, मैं तो कह रहा हूँ आपकी जेब में अगर 3 लाख भी पड़े हुए हैं और आप एक इंडियन सेगमेंट की गाड़ी देख रहे हैं, तो यहाँ पे हमने आपको ना करते 10 ऑप्शन दिखा दिए हैं, जो कि एक बहुत ही बढ़िया फिगर है गाड़ियों में। फ्रैंकली स्पीकिंग 2 से लेके 5 के अंदर ऑलमोस्ट हमने 99% गाड़ियाँ कवर अप कर ली है। बिल्कुल कर दी हैं, वो आपके सामने ही है, जिसमें आपको पेट्रोल गाड़ी भी अवेलेबल है। इनफैक्ट ये बहुत अच्छी बात है कि अगर आप i20 लेना चाहते हैं, आप कहते हैं कि रजत जी नहीं, हमें पेट्रोल नहीं पसंद, मुझे डीजल दिलवाओ, सो वी हैव ऑप्शन सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो अगर आपको कोई भी गाड़ी अभी पसंद आई है तो डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए नंबर पे कॉल करके उस गाड़ी की इंक्वायरी पूछ सकते हैं, नहीं तो विज़िट कर सकते हैं रियल वैल्यू पे। ये जो डीलरशिप पड़ती है, इसका जो आइडिया है वो रजत जी अपने मुंह से बताएंगे कि कहाँ पे लोकेटेड है। ये प्लॉट नंबर 47 ओके। सेक्टर 23B द्वारका, नियर श्याम मंदिर ऑफ पोचनपुर। पोचनपुर? जी हाँ, पोचनपुर गांव के बाहर ये DDA के प्लॉट्स हैं वहाँ पे। वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में सारा एड्रेस दिया हुआ है, आप जब गूगल पे डालेंगे वो, तो आपको गूगल आराम से गाइड कर देगा ये लोकेशन। बाकी डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिए हुए हैं उस नंबर पे आप कॉल करके अपनी इंक्वायरी पूछ सकते हैं। और एक आखिरी बात दोबारा से कि फाइनेंस कहाँ तक अवेलेबल है ये ज़रूर बता दें। दिल्ली NCR, ओके, यूपी, हरियाणा, यहाँ तक अवेलेबल है। ओके। पर्टिकुलर होता है, उसमें भी कस्टमर का प्रोफाइल मैटर करता है। ठीक है जी। गाड़ियाँ सारी फाइनेंसेबल हैं। ओके। ऐसा कुछ नहीं है कि इन गाड़ियों पे फाइनेंस नहीं होता। ठीक है। ये एक लेने वाले के प्रोफाइल पे डिपेंड करता है ओके। कि उसको हम कर सकते हैं कि नहीं। तो गाड़ियों पे फाइनेंस भी अवेलेबल है, NOC चाहिए NOC मिल जाएगी। तो इसी के साथ माई कंट्री मार्केट मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि रियल वैल्यू पे हमने आके जो आपको स्टॉक दिखाया है वो आपको कैसा लगा, ताकि आने वाले टाइम में टाइम टू टाइम हम आपको यहाँ का स्टॉक दिखाते रहें। तो इसी के साथ माई कंट्री मार्केट मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल द टाइम, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई कंट्री मार्केट। सी यू, बाय बाय फ्रॉम रियल वैल्यू। और रजत जी एक बार अपने अंदाज में बाय ज़रूर कर दें। बाय एवरीवन एंड थैंक्स। बाय बाय।